हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। आज की वीडियो में हम बात करेंगे डॉइन नेचर ऑफ लाइट। डॉइन नेचर ऑफ लाइट हमारा टू नेचर का होता है लाइट। पहला पार्टिकल नेचर और दूसरा वेव नेचर। पार्टिकल नेचर सपोर्ट रिफ्लेक्शन, एनर्जी, वेलोसिटी, मास और काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी को सपोर्ट करता है। जबकि वेव नेचर हमारा जो होता है रिफ्लेक्शन को सपोर्ट करता है, रिफ्रैक्शन को सपोर्ट करता है, इंटरफेरेंस को सपोर्ट करता है और डिफ्रैक्शन को सपोर्ट करता है और पोलराइजेशन को सपोर्ट करता है। वेव नेचर जो है डिपेंड ऑन पोलराइजेशन, रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन, इंटरफेरेंस, डिफ्रैक्शन। जबकि पार्टिकल नेचर डिपेंड ऑन रिफ्लेक्शन, एनर्जी, वेलोसिटी, मास, काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी यानी टोटल एनर्जी पर डिपेंड करता है। इलेक्ट्रॉन इमिशन की बात करेंगे। इलेक्ट्रॉन इमिशन हमारा चार प्रकार का: थर्मियोनिक इमिशन ड्यू टू टेम्परेचर, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट ड्यू टू आउटर एनर्जी, सेकेंडरी इमिशन और फील्ड इमिशन ड्यू टू इलेक्ट्रिक फील्ड। इसका मान जो है 10 का पावर 8 होता है। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जो इलेक्ट्रॉन इजेक्ट करता है वैलेंसी इलेक्ट्रॉन में। टर्म्स रिलेटेड फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। पहला वर्क फंक्शन मिनिमम एनर्जी रिक्वायर्ड टू इजेक्ट वन इलेक्ट्रॉन फ्रॉम ए मेटल सरफेस। प्रॉपर्टीज मटेरियल। वर्क फंक्शन डिपेंड ऑन मटेरियल। इट इज टाइप्स ऑफ एनर्जी। वर्क फंक्शन जो है एक एनर्जी का टाइप है और इसका प्रॉपर्टी मटेरियल पर डिपेंड करता है। इसका वर्क फंक्शन इक्वल HF1 लैम्डा नॉट इक्वल HF नॉट। HF जो है मिनिमम फ्रीक्वेंसी होता है जबकि लैम्डा नॉट मैक्सिमम होता है। हमारा H का मान होता है 6.6 मल्टीप्लाई 10 टू द पावर -34। C का मान होता है पर का वेलोसिटी ऑफ लाइट 3 मल्टीप्लाई 10 टू द पावर 8। इलेक्ट्रॉन अगर एनर्जी को यदि हमें एनर्जी निकालना होगा, अगर लैम्डा का मान नैनोमीटर में तो 1240 इलेक्ट्रॉन वोल्ट लगाएंगे तो हमारा एनर्जी नैनोमीटर में आएगा और 12400 ऑफ लैम्डा लगाएंगे तो नैनोमीटर एंगस्ट्रम में हमारा एनर्जी आएगा। यहाँ पर हमारा इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो जाएगा। आइंस्टीन फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। आइंस्टीन का इक्वेशन वर्क फंक्शन प्लस काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम। काइनेटिक एनर्जी इक्वल एनर्जी माइनस वर्क फंक्शन। के इज लाइक 0 टू एनर्जी माइनस वर्क फंक्शन। 0 मिनिमम होता है और मैक्सिमम हमारा एनर्जी -5 होता है। फोटो इलेक्ट्रिक यदि हम किसी